रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान मुबारक के महीने की सआदतें इस तरह हासिल नहीं होगी आप। इसी हालत में रमजान में दाखिल हो जाएंगे तो रमजान मुबारक का फायदा नहीं होगा आपको। फरमाया, मल्लम यदा कौल अज़्ज़ूरी वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजा फी अन यदा तआमहु व शराबा। जो शख्स गुनाह के काम को नहीं छोड़ता, जुबान से जो गुनाह है, गाली गलोच से लेकर झूठ चुगली से लेकर बहतान तक, अगर वो छोड़ता नहीं है, और फिर गाना सुनने से लेकर फिल्में देखने से लेकर फहाशी और यानी का आदि बनने से लेकर जितने भी गुनाह है, अगर वो अपने रवैये में मुस्बत तब्दीलियां नहीं लाता है, गुनाहों की जगह नेकियों को नहीं देता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को उसके भूखे प्यासे रहने की कोई जरूरत नहीं।